दोस्तों ये दोनों चींटियां फल लेकर जा रही होती है, तभी पिंक चींटी को बहुत जोर से हिचकियां आनी शुरू हो जाती हैं और उसके हाथ से फल नीचे गिर जाते हैं। तो लाल चींटी उसे सभी फलों का जूस पिला देती है, लेकिन फिर भी उसकी हिचकियां बंद नहीं होती। तो लाल चींटी उसे डराकर उसकी हिचकियां रोकने की कोशिश करती है, लेकिन उससे भी कुछ नहीं होता। तो वे दोनों जाकर बिल में सो जाते हैं। अभी लाल चींटी को गुस्सा आ जाता है और उसने जो किया वो देखने से पहले अगर आपको भी कभी हिचकी आई है तो हमारी इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लो। लाल चींटी अपनी दोस्त को उड़ाकर मधुमक्खियों के छत्ते में भेज देती है, लेकिन उससे भी उसकी हिचकियां बंद नहीं होती।